जल्दी चलो, आखिरी बस निकल जाएगा। देखा हुआ, चलो। एक सीट है वहां, जल्दी बैठो बैठो बैठो। अगले महीना बियाह है ना, तो सुहागरात का बहुत टेंशन है यार। अब दीपू आए तो सिस्टम थोड़ा समझेंगे। भैया हम जाएं? अरे बाप, तुम्हारे भरोसे गाना तैयार हुआ है और तुम कह रहोगे। अरे बस आ गई बस आ गई। अरे चलो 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 तो मतलब तुम एकदम ड्रामा ही बचा दिया है। कैसे किया? अरे अब यही सब पूछ लो है, कहाँ है? चलो चलो। अरे भाजी चलिए। चाचा प्रणाम, आपकी बहू। अरे सुनो, दीपू आ गया। आ गया तुम्हारा बेटा। अरे बबलू, कहाँ छोड़ के चले गए थे हमको? प्रणाम बाबूजी। खुश रहो। बहुत देर किए दीपक। अरे बखत पे कुछ चलता ही कहाँ है देश में बाबूजी। हम ना गोड़ लागी। खुश रहो बेटा। अच्छा गुड़िया को लेके भूले गए क्या? हम तो कब से चिंता में थे कि क्या हुआ। प्रणाम दादी। खुश रहो खुश रहो। यशोदा, मंदिर में मन्नत का एक ठो दिया बाहर दे। रोटी से ज्यादा घी के मन्नत का दिया पी जाता है। पूनम, पूजा का थाल ले आओ। दादाजी को प्रणाम दिया जला के ले आओ। दादा प्रणाम। जागते रहो। अरे आज तो जीते रहो कह देते। अरे हूँ ना उपाय। सरवन भैया सर पहुंच गए कब बाबूजी? आजा बेटा, यहाँ आजा। पूनम थाली दे तो। यशोदा, हम पूजा करेंगे। लो कर लो। हाँ? हमारा 13वीं का पूजा भी इन्हीं से करवाना। नहीं नहीं, अब तुम ही कर लो। नहीं नहीं कर लो अम्मा, कहा पता नहीं, बबलू की शादी तक मौका मिले ना मिले। नहीं नहीं, अब तुम ही करो। लो दो फिर। ऐसा बस, घूंघट ऊपर उठा लो बेटा, सब घर वाले ही है। कहुआ घूंघट हटाओ फूल।